हाय दोस्तों, आज हम जाने वाले हैं ट्रेन में और हम हैं अब ट्रेन में। यहाँ पर देखिए, ये है हम ट्रेन, हम सबसे लास्ट में बैठे हैं। देखिए, हाय, यहाँ पर देखिए हम यहाँ पर झाड़ियों से लगकर जा रहे हैं और ये हमारी मॉम देख रही हैं, ये हमारे आंटी देख रहे हैं। और ये देखिए यहाँ पर पार्क का यहाँ पर देखिए ये सारा सफा और हमें मजा आ रहा है दोस्तों। ये कत्तर उड़ रहा था सब, कत्तर उड़ कत्तर उड़ ये पकड़ इधर हमारा लेंगे फ्रंट कैमरा करके। मुझे फ्रंट कैमरा कर, उसमें फ्रंट कैमरा आता नहीं फिर ऐसा आ गया। ले स्टॉप कर।